just waiting for a sign. It's dark under the clouds tonight. I used to know just what I needed, figures in the light, but now I'm struggling to survive the collide. You know I count the hours, I'm waiting every second till you realize through the lows and highs I'm the one you had to find. Hey, ooh, yeah, ooh, will you realize I'm the one you had to find, to find. You know I can't. You know I You know I fled into fled into You know I used to know just what I needed, figures in the light, but now I'm struggling to survive the collide. You know I count the hours, I'm waiting every second till you realize through the lows and highs I'm the one you had to find. Hey, ooh, yeah, ooh, will you realize I'm the one you had to find, to find. You know I can't. You know ओके ये ख्याल है ये फीमेल्स हैं और ये मेल। कैसे पता चलता है? बड़े सिंह कौन सा? ये सी हाँ क्या कहते हैं इनको? अड़ियाल। अरे ये भी अड़याल है। जी सारे अड़ियाल हैं। जो सींग वाले हैं वो मेल है, दूसरे फीमेल है। कितना छोटा बेबी है वो देखें। ये 4 days थे। बस जी। माशाल्लाह। ये शेरों के लिए कब ओपन हो रहा? इसी ईद में तो ईद में इधर बैठे हुए नीचे। ये ब्लैक बग्स, ये फीमेल्स हैं। ये स्पॉटेड ईयर्स हैं, ये मेल हैं। वो जो दूर बैठी हुई है ये हॉक ईयर्स हैं। जिस तरह मैं तो नहीं आया पे शॉप पे वो दो सिंग वालों के कहते हैं। कौन सा वाला? वो जो घास खा रहा है 2 सिंग वाला।
ये ब्लैक बग का मेल है कलर ऑफ वाइट ही और ये फैलो डियर है, ये वाला जो खड़ा है अब दे रोक ये फैलो डियर, ये सांभर है। सांबड़ हाँ जी, सींग जो इसके साथ बैठी है इसकी फीमेल है। हिरन होता है ये। बड़े बड़े ये चलकारा है ना जो रोई में पाया जाता है। नहीं बैठा क्या चीज़? कुड्डू एक जानवर है शायद, नहीं दिख नहीं रहा, वो बैठा हुआ है वो रहा, ये छुप के ही बैठते हैं हमेशा झाड़ियों में। ये अब हम अफ्रीकन सफारी में जो है वो एंटर हो रहे हैं। ये सारे जो- सड़क पे भाग कर इथों ना फैन काम करता है उनको कुछ अच्छा कलर को लेता है वो केड़ा लेना ये वो बैठा हुआ है, तो शायद आपको यहाँ से दिख जाए, वो रहा सामने झाड़ियों के दरमियान में पता नहीं चलता। वो हेली ये चीज़ है ना, जी बड़ी सा बहुत बड़ा सा। गुड्डू कहते हैं उसको। जनाब आप पीछे हो जाएं मेहरबानी। वेलकम का अंकल ना छेड़े से चोट मार लेंगे आपको, पैकेट काटते भी हैं? ये काट लेते हैं? नहीं अंकल मत करें, बच्चों को ना कुछ कह दो। ये लेफ्ट साइड पे मोंकी है। ये बेबून्स हैं, उनकी रही गई। ज़ेबरा भी है। जी जैसे ये बच्चा है अभी। कितनी देर का होगा? ये कौन सी हिरन है? इकट्ठे हैं सारे। यहाँ पे कैमल राइड कर सकते हैं, आप सारा डेजर्ट का लुक दिया अगर। ओके। ये ब्लैक बग में सारे मेल्स हैं। ब्लैक बर्क, ब्लैक बग ब्लैक काला हिरन है जी। और ये जो आपको स्किन शेड में दिख रहे हैं ये सारे यंग हैं, और जो जैसे जैसे ये बढ़ते जाते हैं बड़े मतलब होते जाते हैं, बढ़ती जाती है ब्लैक कलर में अपना शेड जो है डार्क करते जाते हैं, टॉन डार्क करते जाते हैं, ब्लैक टॉन की तरफ आ जाते हैं।
Mama, ostrich. I think वो मार्कोट थी वो Those were monkey goats. Oh no, this is monkey. इधर मैंने उतरना है. उतर नहीं सकते उधर है खड़ा खड़ा है उधर हाँ वो देखो That's Madame Gazelle. Madame Gazelle. That's a movie. कैसे बता पूछ रहे हैं chasing us to go. You know, Mom is really chasing us. मेरे साथ तस्वीर नहीं आ Not two is chasing us. जी ठीक है मैं ले रहा हूँ Two is chasing us. It's like seeing a walking to tiny. That's why they call it. ये भी है ना बच्चे ऐसे होंगे सारे हमारे सारे पीछे आ रहे हैं उसको लेके आएंगे इधर वो देखो डेड हाँ? चाहे महाराज को तुम्हारा गाड़ी के नीचे हो गया Yeah.